लिंशु नाम का लड़का एक बहुत ही खतरनाक जंगल में फंस जाता है। वो जैसे ही आगे बढ़ता है उसका पैर एक पत्थर से टकराता है और वो गिर जाता है। उसके सामने एक बहुत बड़े सांप का खाल होता है। लिंशु को बहुत ज्यादा डर लगने लगता है। तभी उसको महसूस होता है कि कोई उसके पीछे है, लेकिन वो जैसे ही पीछे मुड़ता वहाँ कोई नहीं होता है। तभी एक खूंखार पौधा उसे अपनी झाड़ियों में फंसा लेता है। लिंशु को बहुत ज्यादा दर्द होने लगता है और वो बहुत ज्यादा चिल्लाने और रोने लगता है। तभी लिंशु को लगता कि कोई उसके सामने खड़ा है। लिंशु उसे बहुत गौर से देखने लगता है, लेकिन वो उसे देख नहीं पाता है। लेकिन तभी ऊपर से एक बूंद खून टपकता है। लिंशु जैसे ही ऊपर देखता है, उसको एक बहुत ही खतरनाक जानवर खा जाता है।